In my dear students, I am Satyanarayan, your science teacher. Today we will study our topic, that is numericals based on speed, distance and time. In earlier class we have studied that speed equals to distance traveled per unit time, that is the distance we have traveled in a unit time, that is known as the speed. That is, speed equals to distance traveled upon time taken. From here we have find out the formula of distance, that is distance equals to speed multiplied by time. Distance equals to speed multiplied by time. Now we know first numerical, a car travels 100 kilometer in 4 hours. Find the speed of the car. A car travels 100 km. Here we are given the distance, that is D equals to S into a T, or we can say S multiplied by time, speed multiplied by time equals to distance. If you find it hard to remember the formula, agar formula hard lagta hai, to we simply will say STD, that is STD, speed multiplied by time equals to distance. So here we have calculated D equal to S multiplied by T. So distance, how much distance we have traveled? 100 km. So below D we will write 100 km equals to speed. So we have to find the speed. So we will write only S multiplied by time. How much time is given? 4 hours. So here we will write 4 hours. Now we have to calculate the speed. So time will be go that side. So here it is multiplied, time is multiplied. If you will go below equals to this side, then it will be divided, then its sign will be changed, that it will be divided. Like 100 kilometer, it here it will come, then it will get divided, divided by 4 hour equals to speed. So 2 2 ja 4, 2 5 ja 10, 0 same, 2 1 ja 2, 2 2 ja 4, 1 bacha, 2 5 ja 10. So 25 kilometer upon hour means per hour, 25 kilometer per hour equals to the speed. So the speed of the object is 25 kilometer per hour. Have you any doubt? Okay. Next, second numerical, a man riding a scooter travels a distance of 50 meters in 20 seconds. कि एक आदमी जो होता है वो स्कूटर चला रहा होता है, तो वो टोटल 50 मीटर चलता है, कितने टाइम में? 20 सेकंड में. वी हैव टू फाइंड द स्पीड ऑफ द स्कूटर. हमें स्कूटर की स्पीड, जो गति है, वो निकालनी है. तो वी नो एस मल्टीप्लाई बाई टी इक्वल्स टू डी, स्पीड. स्पीड इज वी हैव टू फाइंड आउट, सो इट विल बी एस ओनली मल्टीप्लाइड बाई टाइम. टाइम इज 20 सेकेंड्स इक्वल्स टू डी, डिस्टेंस. डिस्टेंस इज 50 मीटर्स. सो एस इक्वल्स टू, वी हैव टू फाइंड द स्पीड. एस इक्वल्स टू 50 मीटर्स सेम. 20 सेकेंड विल कम हियर, देन इट विल बी डिवाइडेड. 10 से 10 कैंसिल, तो 5 अपॉन में 2 मीटर पर सेकेंड. सो इफ यू डिवाइड 5 बाई 2, देन 2 2 जा 4, 0.1 कैरी बचेगी, तो 2 5 जा 10, तो 2.5 मीटर पर सेकेंड. फिर द स्पीड ऑफ द स्कूटर विल बी 2.5 मीटर पर सेकेंड. नेक्स्ट लेट्स कम्स टू अवर थर्ड न्यूमेरिकल. हेयर द ट्रेन ए ट्रेवल्ड ए डिस्टेंस ऑफ 120 किलोमीटर इन 3 आवर्स. कि मीन्स ट्रेन ए ने 120 किलोमीटर की दूरी 3 घंटे में पूरी की. वेयर एज, जबकि अनदर ट्रेन बी, दूसरी जो बी ट्रेन थी, ट्रेवल्ड ए डिस्टेंस ऑफ 180 किलोमीटर, उसने 180 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे में पूरी की. तो विच ट्रेन ट्रेवल्ड फास्टर, हमें ये बताना है कि कौन सी जो ट्रेन है वो ज़्यादा तेज चलती है. सो वी विल टेक फर्स्ट ट्रेन ए, सेम एस मल्टीप्लाई बाई टी इक्वल्स टू डी. स्पीड वी हैव टू फाइंड आउट,
मल्टीप्लाई बाय टाइम, टाइम इज गिवन दैट इज 3 hours, तो 3 hours इक्वल्स टू डी डिस्टेंस, इट इज गिवन 120 किलोमीटर, सो हेयर वी विल राइट 120 किलोमीटर. तो स्पीड इक्वल्स टू 120 किलोमीटर, सेम वी विल कैरी आउट हेयर, सो 3 hours विल बी मल्टीप्लाइड, सिंस इट दे आर मल्टीप्लाइड हेयर, सो इट विल बी डिवाइडेड हेयर, सो 120 किलोमीटर अपॉन 3 hours, 3 1 जा 3, 3 4 जा 12, 0 सेम, सो स्पीड इक्वल्स टू 40 किलोमीटर पर आवर, 40 किलोमीटर पर आवर. सो दिस इज द स्पीड ऑफ ट्रेन ए. सिमिलरली वी विल फाइंड द स्पीड ऑफ ट्रेन बी, स्पीड ऑफ ट्रेन बी, सो एस मल्टीप्लाई बाई टी इक्वल्स टू डी, स्पीड वी हैव टू फाइंड आउट, टाइम इट इज गिवन 4 hours, सो हेयर टाइम इज 4 hours, इक्वल्स टू डिस्टेंस इट इज गिवन, हाउ मच डिस्टेंस इट ट्रेवल्स इन 4 hours, 180 किलोमीटर, 180 किलोमीटर, सो वी हैव राइट डिस्टेंस एज 180 किलोमीटर, स्पीड इक्वल्स टू 180 किलोमीटर, सेम दिस 4 hour विल कम दिस साइड, देन इट विल बी डिवाइडेड, दैट इज 4 hours, 2 2 जा 4, 2 9 जा 18, 0 0, 2 1 जा 2, 2 4 जा 8, 1 बचा 2 5 जा 10, सो स्पीड इक्वल्स टू 45 किलोमीटर पर आवर. द स्पीड ऑफ ट्रेन ए वॉज 40 किलोमीटर पर आवर एंड स्पीड ऑफ ट्रेन बी इज 45 किलोमीटर पर आवर, सो विच वन ट्रेवल्स फास्टर, दैट इज ट्रेन बी, ट्रेन बी ट्रेवल्स फास्टर, हुज स्पीड इज 45 किलोमीटर पर आवर, सो ट्रेन बी ट्रेवल्ड फास्टर. नेक्स्ट न्यूमेरिकल नंबर 4, सलमा टेक्स 15 मिनट्स फ्रॉम हर हाउस टू रीच हर स्कूल ऑन ए बाइसिकल. सलमा जो है वो 15 मिनट का टाइम लेती है अपने घर से अपने स्कूल तक पहुंचने के लिए बाइसिकल पे. इफ़ द बाइसिकल हैज़ ए स्पीड ऑफ 2 meters per second, अगर बाइसिकल की जो स्पीड है वो 2 meters per second है, तो कैलकुलेट द डिस्टेंस बिटवीन हर हाउस एंड द स्कूल, तो हमें उसके घर और उसका जो स्कूल है उसके बीच की दूरी को ज्ञात करना है, दैट इज द डिस्टेंस वी हैव टू फाइंड आउट. सो सॉल्यूशन, टाइम वी आर गिवन, टाइम इक्वल्स टू 15 मिनट्स, टाइम इक्वल्स टू 15 मिनट्स, स्पीड इक्वल्स टू 2 meters per second, स्पीड इक्वल्स टू 2 meters per second, सो वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस. वेन द फॉर्मूला एस मल्टीप्लाई बाई टी इक्वल्स टू डी, एस मल्टीप्लाई बाई टी इक्वल्स टू डी. नाउ हेयर सी, स्पीड इज 2 meters per second, स्पीड इज 2 meters per second एंड टाइम इज 15 मिनट्स, सो दे आर नॉट सेम. आइदर वी कन्वर्ट द स्पीड इन टू मीटर पर मिनट और वी कन्वर्ट द मिनट्स इन टू सेकेंड, सो मिनट विल बी सेम इन सेकेंड्स, स्पीड विल बी ऑल्सो बी इन मीटर पर सेकेंड, सो वी विल कन्वर्ट टाइम इन टू सेकेंड, सो टाइम गिवन इक्वल्स टू 15 मिनट्स, टाइम गिवन इक्वल्स टू 15 मिनट्स. वी नो दैट 1 मिनट, 1 मिनट में कितने सेकेंड्स होते हैं, 60 सेकेंड्स, तो 15 मिनट्स में कितने सेकंड्स होंगे, मल्टीप्लाई बाय 15, क्योंकि ज़्यादा के लिए हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई, कम के लिए क्या करते हैं डिवाइड. सो 1 मिनट में 60 सेकंड्स, तो 15 मिनट में कितने होंगे, 60 मल्टीप्लाई बाय 15 इक्वल्स टू 15 6 जा 90, 15 6 90, 0 का 0, सो इट इज़ 900 सेकंड्स. सो वी विल पुट दिस टाइम हेयर, एस मल्टीप्लाई बाई टी इक्वल्स टू डी, स्पीड 2 meters per second, टाइम 900 seconds, डिस्टेंस वी हैव टू फाइंड आउट. तो 2 meters per second मीन्स अपॉन सेकेंड मल्टीप्लाई बाई 900 सेकेंड, तो सेकेंड से सेकेंड कट गया, तो 9 2 जा 18, 00 सेम, तो 1800 meters इक्वल्स टू डिस्टेंस, हैंस डिस्टेंस इक्वल्स टू 1800 meters. वी कैन ऑल्सो कन्वर्ट दिस डिस्टेंस इन किलोमीटर ऑल्सो, वी नो
डिस्टेंस इक्वल्स टू किलोमीटर में अगर कन्वर्ट करेंगे तो 1800 को कितने से डिवाइड करेंगे, किलोमीटर के लिए 1000 से, तो 1800 डिवाइडेड बाय 1000, 00 से 00 कैंसिल, 18 अपॉन में 10, दैट इज 1. सिर हेयर 10, तो एक के बाद हम क्या लगाएंगे डेसिमल, तो 1.8 किलोमीटर. सो वी कैन राइट इट एज 1800 मीटर और 1.8 किलोमीटर. नेक्स्ट न्यूमेरिकल नंबर 5, ए कार मूव्स विद ए स्पीड ऑफ 40 किलोमीटर पर आवर फॉर 15 मिनट्स. कि एक कार जो होती है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलती है, कितने टाइम के लिए, कितने समय के लिए, 15 मिनट तक चलती है. एंड देन विद ए स्पीड ऑफ 60 किलोमीटर पर आवर फॉर द नेक्स्ट 15 मिनट, और अगले 15 मिनट वो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है. कि कोई भी एक जो कार है वो पहले 15 मिनट तो चलेगी 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और फिर अगले 15 मिनट चलती है 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से. तो हमें क्या निकालना है, द टोटल डिस्टेंस कवर्ड बाय द कार इज, सो वी हैव टू फाइंड द टोटल डिस्टेंस, वी हैव टू फाइंड द टोटल डिस्टेंस, वी हैव टू फाइंड द टोटल डिस्टेंस. सो हियर टू केसेस आर देयर, सो वी विल टेक द फर्स्ट केस, केस वन, s मल्टीप्लाई बाई t इक्वल्स टू d, स्पीड. फर्स्ट केस में स्पीड कितनी है, 40 किलोमीटर पर आवर, तो 40 किलोमीटर पर आवर. टाइम कितना है, 15 मिनट्स, इक्वल्स टू d. सो हेयर, हेयर टाइम इज इन आवर्स, हेयर टाइम इज इन मिनट, सो वी विल कन्वर्ट मिनट्स इनटू आवर्स. तो वी नो 60 मिनट्स, 60 मिनट में कितना, एक घंटा होता है, तो 60 मिनट्स इक्वल्स टू 1 आवर. सो 1 मिनट में कम, कम के लिए हम क्या करते हैं डिवाइड, तो 1 अपॉन में 60 आवर्स. 15 मिनट्स, अब एक से ज़्यादा हो गई 15 मिनट, तो ज़्यादा के लिए हम क्या करते हैं मल्टीप्लाई, तो 1 अपॉन 60 मल्टीप्लाई बाई 15 आवर्स. 15 1 जा 15, 15 4 जा 60, तो दैट इज 1 अपॉन में 4 आवर्स. तो 15 मिनट्स में कितने आवर हो गए, 1 अपॉन में 4 आवर्स. सो हेयर इन प्लेस ऑफ 15 मिनट्स वी विल प्लेस 1 अपॉन 4 आवर्स. सो 40 किलोमीटर पर आवर को हम ऐसे लिख सकते हैं अपॉन आवर मल्टीप्लाई बाई 15 मिनट्स की जगह 1 अपॉन 4 आवर्स इक्वल्स टू डी. आवर से आवर कैंसिल, 4 1 जा 4, 4 1 जा 4 0, तो 10 हो गया. तो डिस्टेंस इक्वल्स टू हमारा कितना आया, 10 किलोमीटर. डिस्टेंस इक्वल्स टू 10 किलोमीटर. नेक्स्ट, दिस वॉज द केस वन, सो वी विल टेक केस टू, वी विल टेक केस टू. सो इन केस टू, एस मल्टीप्लाई बाई टी इक्वल्स टू डी. हेयर नाउ एस स्पीड इज, सेकेंड केस में कितनी स्पीड है, 60 किलोमीटर पर आवर. सो हेयर स्पीड इज 60 किलोमीटर पर आवर. टाइम, टाइम इज अगेन 15 मिनट्स, सेम टाइम, दैट इज 15 मिनट्स इक्वल्स टू डी. अगेन 15 मिनट्स को इनटू आवर, तो सेम प्रोसेस, तो 1 अपॉन 4 आवर विल बी देयर. तो 60 किलोमीटर पर आवर मीन्स अपॉन आवर मल्टीप्लाई बाय 1 अपॉन 4 आवर इक्वल्स टू डी. आवर से आवर कैंसिल, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 0, 2 1 जा 2, 2 1 जा 2, 1 बचा, 2 5 जा 10. सो डिस्टेंस इक्वल्स टू कितना बच गया, 15 किलोमीटर. नाउ इन केस फर्स्ट डिस्टेंस वॉज 10 किलोमीटर, इन सेकेंड केस डिस्टेंस इज 15 किलोमीटर, वी हैव टू फाइंड द टोटल डिस्टेंस. सो टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड विल बी 10 किलोमीटर प्लस 15 किलोमीटर इक्वल्स टू 25 किलोमीटर. सो द टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड विल बी 25 किलोमीटर. सो दिस इज ऑल अबाउट योर टूडेज क्लास. थैंक यू. जय हिंद एवरीवन.